بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: حبب إلي من دنياكم ثلاث، الطيب والنساء، وجعلت قرة عيني في الصلاة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بہت ہی عزت اور اکرام اور احترام کے قابل میری ماں اور بہنیں، میں نے آپ کے سامنے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک حدیث پیش کی ہے. اللہ اپنے فضل و کرم سے کچھ مفید اور کام کی باتیں کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کہی سنی باتوں پر ہم تمام کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، تشریف فرما ہے، جس میں چاروں خلفائے راشدین بھی ہے، حضرت ابو بکر، عمر، عثمان اور علی رضی اللہ عنہ مجمعین بھی ہے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اس دنیا سے تین چیزیں بہت پسند ہیں. بلکہ جملے جو ہیں وہ تو یہ ہے کہ حب بی لئی، عربی اعتبار سے کہ مجھے پسند کروائے گئے ہیں، اللہ کی طرف سے گویا پسند کرنے کا حکم اور اشارہ ہے جس کو نبی نے اظہار فرمایا. سارے انبیاء کی جماعت میں ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہی کچھ الگ ہے، اس لیے آپ کو سید الانبیاء کہتے ہیں. آپ کی پسند یعنی کیا کہا جائے، جس کے صدقے میں کائنات اور دنیا وجود میں آئی، بلکہ جس کے صدقے میں بنی ہے، اگر وہ نہ ہوتے تو اللہ دنیا بھی تو نہ بناتے. وہ جب دنیا سے پسند کر رہے ہیں تو پتہ چلا کہ بہت اعلیٰ چیزیں ہوں گی، ان چیزوں میں بڑے سبق ہوں گے، بڑی فضیلتیں اور بڑی برکتیں ہوں گی. کہتے ہیں نا کہ اونچے لوگوں کی اونچی پسند. اب اونچے لوگ کس کو کہتے ہیں؟ لوگ ننگے پھرنے والے لوگوں کو، ہاں ماڈرن لوگوں کو اونچے لوگ کہتے ہیں. حالانکہ اونچے لوگ جو ہے وہ انبیاء علیہم السلام ہے، جو مقدس ہے، جو پاکیزہ ہے، جو گناہوں سے بھی معصوم ہوتے ہیں، یہ اونچے لوگ. عقل سلیم کا اعلیٰ درجہ جن کے پاس ہوتا ہے، اس میں بھی آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، تو پھر کیا کہنا. فرماتے ہیں کہ تین چیزیں بہت پسند کرائی گئی. کیا ہے بھائی وہ؟ ایک نمبر فرمایا الطیب، خوشبو. حدیث میں آتا ہے کہ تمام نبی خوشبو کو پسند کرتے تھے،
लेकिन जब हमारे आका की बात आती है तो खुशबू खुद हमारे आका को पसंद करती है। यहाँ तक कि जब आप किसी के सर पर हाथ रख देते तो पहचाना जाता था कि आज इसके सर पर हाथ रखा है, खुशबू आती। सहाबा जब मुसाफा करते थे तो हाथों में से खुशबू आती थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। वाकयात में लिखा है कि जब सहाबा किराम कभी तलाश करते हुए आते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो रास्ते में जिधर से खुशबू आती उधर चले जाते, वहाँ मुलाकात हो जाती। खुशबू का ये आलम था। आपके रिश्ते में हैं हजरत उम्मे हानी रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा। एक मर्तबा आपका पसीना एक शीशी में जमा कर रही थी। कहा उम्मे हानी ये क्या करती हो? कहा आपका पसीना जमा करती हूँ। जब हमारी यहाँ शादी होती है तो दुल्हा और दुल्हन को मुश्क और अंबर जो लगाया जाता है, गुलाब जो लगाया जाता है, उसमें आपके पसीने मुबारक के कतरे डाल दिए जाते हैं तो खुशबू आला दर्जे की हो जाती है। तो तमाम नबियों ने खुशबू को पसंद किया और मेरे नबी को खुशबू ने ख़ुद पसंद कर लिया, तो ये आलम था कि आपके पसीने में रज बस गई। हदीस में आता है कि अरबाउम मिन सुननिल मुरसलीन, चार चीज़ें ऐसी हैं जिसको तमाम नबियों ने पसंद किया और इख्तियार किया। एक खुशबू भी है इतर, दूसरी बात है मिसवाक, तीसरी चीज़ है शर्म हया और चौथी चीज़ निकाह। अब ये चारों चीज़ों पर बयान करने जाएं तो ये मज़मून रह जाएगा। चारों चीज़ों का आलम ये कि तमाम नबियों ने पसंद किया और चारों चीज़ों का आलम ये कि मेरे नबी को उसमें आला मकाम हासिल है। शर्म हया तो क्या ऐसी शर्म हया कि कुंवारी लड़की से भी ज़्यादा। अब आजकल तो शर्म हया ऐसी रुख्सत हुई है कि अगर किसी को समझाना हो, ख़ास करके हमारी जवान नस्ल को, तो मुझे लगता है कि ब्लैक बोर्ड के ऊपर ड्राइंग करके बतलाना पड़ेगा, बेटा ऐसी होती थी शर्म हया। आजकल शर्म हया को आज़ादी का नाम दिया गया है। तो तमाम नबी शर्म हया को पसंद करते थे लेकिन मेरे आका का मकाम उसमें आला था। तमाम नबियों ने मिसवाक किया है, मेरे नबी का यह आलम था बकौल इमाम बुखारी अलैहि रहमा के कि जितनी देर सोते थे उतनी ही देर गोया मिसवाक रुकता था, वो भी रात को मिसवाक अपने बिस्तर के करीब लेकर सोते, आँख खुलती तो उतनी देर में भी मिसवाक फिरा लेते और इतना मिसवाक करते थे कि ऐसा लगता था कि मसोड़े छिल जाएंगे। घर में दाखिल हुए तो मिसवाक, घर से निकले तो मिसवाक, मस्जिद में गए तो मिसवाक, किसी से मुलाकात और मुसाफा हो रहा है तो मिसवाक। मिसवाक का ये आलम था। और निकाह और शादी वो एक मुस्तकील मौजू और मज़मून है नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के निकाह का। उम्मत की माँ और बहनों को वो पढ़ना चाहिए, बहुत कुछ सबक मिलेगा उसमें से। खैर, तो नबी खुशबू की तरफ इतना माइल क्यों होता है? खुशबू से दिल को सुकून मिलता है, इत्मीनान होता है। इसीलिए मर्दों को कहा गया कि कोई खुशबू पेश करे तो इनकार न करे, कबूल कर ले, हाँ एलर्जी हो तो बतला दी जाए। मैंने इसीलिए मर्दों का लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि मर्दों के लिए खुशबू है, वरना ख़वातीन खुश हो जाएगी कि चलो खुशबू लगाकर बाहर निकल जाए। हालांकि औरतों पर तो पाबंदी है कि खुशबू लगाकर बाहर न जाएं। अपने इलाके के मुफ्तियों से मसला पूछ लेना कि हम खुशबू लगा सकती हैं या नहीं। सिर कोई रंग वाली चीज़ लगाएं, औरतों के लिए खुशबू नहीं है कि जिसकी वजह से गैर महरम मर्दों की नज़रें अपनी तरफ मुंतकिल हो। ऐसा मेकअप भी ना हो कि जिसकी वजह से वो खुशबू आए और वो मर्दों गैर महरम मर्दों को अपनी तरफ माइल कर ले। खैर, तो नबी क्यों खुशबू को पसंद करता है? उसकी वजह खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमा दी है कि हम अंबिया की जमात को भी अल्लाह ने मिट्टी से पैदा किया है लेकिन हमारी मिट्टी में जन्नत की मिट्टी का मादा गालिब है। ज़्यादातर जो नबी है, नबी के मादे में ज़्यादातर हिस्सा जो है वो जन्नत की मिट्टी का है। दुनिया की भी मिट्टी रखी थोड़ी सी, इसीलिए तो बशरियत है नबी के अंदर और शरीयत को बनाना है,
उम्मत जो सामने है वो दुनिया की मिट्टी से पैदा हुई है, तो दुनिया की मिट्टी की वजह से जो असरात आएंगे तो उसका हल कौन बताएगा? जबकि जन्नत में तकलीफ नहीं है, जन्नत में भूख नहीं है, जन्नत में प्यास नहीं है, वहाँ खाएंगे तो शौक से खाएंगे, न कि भूख की वजह से खाएंगे। दुनिया की मिट्टी रख दी ताकि नबी भूख के मसाइल बयान करे कि नमाज का वक़्त हो गया है, जमात जा रही है और भूख इतनी लगी है कि नहीं खाएंगे तो चक्कर आ जाएंगे, बीमार हो जाएंगे, गिर जाएंगे। नबी ने मसला बयान कर दिया, पहले खा ले बाद में नमाज पढ़ियो। ये दुनिया की मिट्टी रखने का फ़ायदा हुआ। तो बहुत सी ज़रूरतों को सामने रखकर नबी ने शरीयत में जो लचक दी है वो इसी मिट्टी का करिश्मा है, वरना अगर ये ना होती तो हमारे लिए तो मुसीबत हो जाती, क्योंकि जन्नत तकलीफ से बिल्कुल पाक है। तो जन्नत की मिट्टी ज़्यादा रखी है, वो हमेशा गालिब रहती है दुनिया की मिट्टी पर, इसलिए दुनिया की मिट्टी की वजह से वो गुनाहों की तरफ माइल भी नहीं हो सकते, उनकी तबीयत पाकीज़ा होती है, मुअत्तर होती है और खुशबूदार होती है। यह हाल है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिल और दिमाग सुकून पा जाए, ठिकाने से रहे तो सब काम अच्छे से होंगे। पॉइंट की चीज़ बतला दी कि गोया तीन चीज़ें पसंद कराई गई, उसमें से खुशबू। दूसरे पर फरमाया कि अन्निसा, अन्निसा यानी औरतें, सिर औरतें नहीं मुतलक, बल्कि हदीस पाक में दूसरी जगह इरशाद फरमा अल मरअतु सालिहा, नेक खातून, नेक औरत। नेक औरत ऐसी है जैसे इंसान के बदन में रीढ़ की हड्डी, कमर की हड्डी, कमर की हड्डी ना हो तो इंसान का ढांचा बेकार है। ऐसे ही खातून अगर ना हो तो दुनिया बर्बाद है, दुनिया बेकार है। औरत जो है वो चार रूप में आती है, एक माँ, एक बहन, एक बेटी, एक बीवी। हर इंसान जितने भी दुनिया में बड़े बने हैं सबके पीछे अगर किसी का हाथ है तो बीवी का हाथ होता है। टूटे हुए आदमी को संभाला देना ये एक बहन का काम होता है, उनको राह रास पर चलाना, तरबियत करना ये माँ का काम हुआ करता है। माँ, बहन, बीवी और बाप जब परेशानियों के आलम में, बाप गुस्से के आलम में हो तो उस वक्त उसको धारस बंधवाना, बाप की तकान को दूर कर देना हल्की सी मुस्कुराहट पेश करके, एक बेटी का काम हुआ करता है। तो मर्द को चारों तरफ से घेरा हुआ है तो खातून ने घेरा हुआ है। लोग कहते हैं ना इस्लाह मुआशरा, इस्लाह मुआशरा, तो इस्लाह मुआशरा में चाबी रूप अगर कोई है तो वो माँ है। माँ की गोद सबसे पहली स्कूल है, माँ की गोद सबसे पहला मदरसा है, माँ की गोद सबसे पहली तरबियतगाह है। बल्कि गोद की बात बहुत दूर की है, बल्कि माँ का पेट, जो असरात होंगे वो पेट में मुंतकिल होंगे। इसलिए मैं तो कहा करता हूँ कि बच्चों को नेक बनाना हो तो दो चीज़ें ज़रूरी है, एक तो बच्चों की माई वो नेक हो और बाप की कमाई वो हलाल हो तो बच्चे नेक आएंगे और समाज बन जाएगा। दोनों में से एक में भी कमी है तो नेक तो नहीं आएंगे बल्कि तूफान कंपनी पैदा होगी। और फिर तावीज़ तो किया, तावीज़ लिखने वालों को भी दबा दिया जाए तब भी बच्चे नेक नहीं बनेंगे। इसलिए समाज में बच्चों को बनाने का अगर किसी का काम है तो माँ हुआ करती है। एक नौजवान जोड़े की शादी हुई, दोनों ने पहली मुलाकात के अंदर ही अहदो पैमान किया कि हम हराम का लुकमा नहीं खाएंगे ताकि बच्चे के ऊपर असर आए। दोनों ने वादा कर लिया। शादी के बाद चलते हुए आगे बेटे की पैदाइश हुई तो बाप ने कहा, जब वो चलने के काबिल हो गए कि तैयार कर दो, मैं इसको ले जाता हूँ बाजार में। माँ ने तैयार कर दिया उसको, अब्बा जी ने उंगली पकड़ी और उसको लेकर चलने लगे बाजार की तरफ। जैसे बाजार में पहुंचे तो बोर रखे हुए थे एक टोकरे में, बच्चे ने झट से उंगली छुड़वाई और एक बोर बगैर इजाज़त के खा लिया। बाप तड़प गया कि इसने बगैर इजाज़त के खाया कैसे, ये हुआ क्यों? ऐसे भी बाप होते हैं।
क्योंकि नबी की तालीम यह है। इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने सदके की एक खजूर खा ली थी, मेरे नबी ने गले तक उंगली उतार के कख कख ऐसा करके खजूर निकाल ली कि बेटे तुम इस लायक नहीं हो, तुम नहीं खा सकते। ये नहीं कि बाद में एक किलो अंदर रख देंगे, एक ही तो खाई ना खजूर, क्या हो जाता है। नहीं, वही तरबियत, उसका असर ये हुआ कि आज ये नौजवान परेशान हो गया कि एक बोर बगैर इजाज़त के खाया कैसे, दिल मिला गया। फौरन उसने अपने आप का जायज़ा लिया कि मैंने ज़िंदगी में कभी खाया ऐसा बगैर इजाज़त का, एहसास हुआ, ख्याल आ गया, यकीन आ गया कि मैंने नहीं खाया है। बेगम से पूछा, बेगम आज इसने ऐसी हरकत की है, क्या तूने कोई खाया है। कहा शादी के बाद तो बिल्कुल नहीं, शादी से पहले। कहा मैं सोचती हूँ। कहाँ याद आया, मेरे घर के साथ मेरी सहेली रहती थी पड़ोस में, उसके पास बगीचा और बाड़ा भी था, एक बाग था। एक दिन मैंने खिड़की खोली तो बहुत अच्छे बेर टकरा रहे थे मेरी खिड़की के साथ, मेरे मुंह में पानी आ गया। वैसे ख़वातीन को बोर देख के बहुत जल्दी मुंह में पानी आ जाता है, तो क्या मेरे मुंह में भी पानी आ गया। मैंने कहा कि खा लेती हूँ आज, कल सहेली से इजाज़त ले लूँगी, लेकिन कल कल करते हुए ये दिन आ गया, मैं इजाज़त नहीं ले सकी। शादी से पहले मैंने जो बग़ैर इजाज़त के बोर खाया था, आज मेरी औलाद में उसका असर आया। तो माँ का, माँ की गोद नहीं, माँ का पेट बच्चे के मुआशरे और बच्चे की तरबियत में सबसे रोल अदा करता है। माँ जैसी होगी, औलाद जब उसके पेट में है वो जो अखलाक बताएगी, वो जैसा खाएगी, वो जैसे आमाल करेगी, पूरा असर उसका औलाद के ऊपर पड़ेगा। तो मेरे नबी ने सिर्फ ख्वाहिशात के लिए नहीं कह दिया है कि तुम्हारी समाज और माशरे से मुझे खातून पसंद है, नहीं, नेक खातून, क्योंकि नेक खातून घराना बनाती है, नेक खातून समाज बनाती है, नेक खातून माशरा बनाती है, नेक खातून अपनी औलाद को बनाती है। अपनी औलाद को अल्लाह का डर पैदा करना, अपनी औलाद को कुरान पढ़ाना, इसीलिए तो कहते हैं कि बच्चा जब 7 साल का हो तो उसको मस्जिद में भेजा जाए। इस पर हमारे हज़रत थानवी अलैहि रहमा लिखते हैं कि 7 साल से पहले मदरसा भी नहीं भेजना चाहिए, 7 साल के बाद भेजो, ताकि मस्ती जितनी करनी हो सब घर में कर लेवे, फिर शरीफ बन कर जावे। हमारे अकाबिरीन जितने बुजुर्गान दीन गुजरे उनके हालात में यही मिलता है, 7 साल की उम्र में पढ़ने बैठे और 17 साल की उम्र में तो मुहद्दिस और मुफस्सिर बन के निकल आए, इसलिए कि तूफान करने का जितना कोटा था वो ख़त्म करके गए थे पढ़ने के लिए। हमारे यहाँ तो बेचारा 2.5 साल का होता है कि गले में बकरी का गाला डाला के केजी नर्सरी के हवाले कर देते हैं, वहाँ जाके लिखा होता है कीप साइलेंट, वहाँ लिखा हुआ होता है कीप साइलेंट, वो वैसे ही सहमा हुआ डरा हुआ, और ये लिखा हुआ, अब वो बच्चे न तूफान न मस्ती न कुछ, और मदरसा में जल्दी भेज देते हैं। तो मदरसा में भी मौलाना का क्या हाल होता है, उनकी आँखें देख कर वो बेचारे के वहीं पेशाब खता कर जाता है। माँ ऐसी हो कि 7 साल अपने पास रखकर उसको इल्म पढ़ाए, वो कुरान पढ़ाए, वो कलमे याद कराए। मेरी माएँ और बहनें, आप कान खोल कर सुने मेरी जवान बेटियाँ, कि वो तू कुरान पढ़ी हुई हो ताकि तेरे आने वाली औलाद को तू कुरान पढ़ा सके। तू बच्चा जब दूध पीने की उम्र में हो तो उस वक्त दूध पिलाए तो बिस्मिल्लाह बोलकर खाने शुरू करने की दुआ पढ़ के शुरू कराए, जब दूध पी लेवे तो तू दुआ पढ़े, उसके कान सुनते रहेंगे, जिस दिन बोलेगा तो उस दिन ये बोलेगा। आप मासूम बच्चे जो झोलियों में रहते हैं ये न समझे कि वो कुछ देखते नहीं हैं, नहीं, सब देखते हैं, रिकॉर्ड कर रहे हैं, जिस दिन बोलने की बारी आती भी सब बोल डालते हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर जब इल्ज़ाम लगा, ज़ुलेखा ने जब इल्ज़ाम लगाया, बारी वहाँ से अब हज़रत यूसुफ की छुटकारा मुश्किल हो रहा था, उस वक्त एक मासूम बच्चा जो झोली में था वो उसी कमरे में था, उसने पूरा आंखों से रिकॉर्ड कर लिया था, बोलने का ज़माना नहीं था, दूध पीने का ज़माना था। उसने कायदा ऐसा बयान कर दिया, अजी देखो तो सही, कुर्ता आगे से फटा हुआ है कि पीछे से, अगर आगे से फटा हुआ है तो यूसुफ कुसूरवार, पीछे से फटा हुआ है तो ज़ुलेखा कुसूरवार है, कि दौड़ी और उसने फाड़ डाला।
और देखा तो कुर्ता पीछे से फटा हुआ था। साबित ये हुआ कि मासूम बच्चे जिनको ये समझते हैं कि ये क्या समझे, अभी क्या दुआ पढ़नी है, इनसे कैसा पर्दा और इनसे कैसी आड़। माँ बाप की जब मुलाकात हो रही हो, बच्चा उसी कमरे में हो, पर्दा लाजमी है। वो बच्चा अपनी आंखों से सब देखता है, वो रिकॉर्डिंग करता है। ये कुदरत के कैमरे दो अल्लाह ताला ने उसको दिए हुए हैं। माँ ऐसी हो, जब बच्चे को कपड़े पहनाए, पैंपर्स पहनाए, बदलाए, उस वक्त कपड़े पहनाने की दुआ पढ़े। बच्चे को चप्पल जूता पहना उसकी दुआ पहनाए, खाने बिठा वो दूध पिलाए उस वक्त तो उसकी दुआ, टॉयलेट में बिठाए उस वक्त तो उसकी दुआ। ऐसी दुआ इतनी पढ़े, दो साल तक इतनी पढ़े कि वो बच्चे को याद हो जाए, बच्चा पढ़ता हो जाए। इसीलिए माँ बाप जब घरों में नमाज पढ़ते हैं तो हमने देखा होगा, बाज़ घरों में बच्चे ज़िद करते हैं कि मेरी भी जानमाज चाहिए। बाज़ घर वाले तो छोटी छोटी जानमाज ले आते हैं और वो बच्चा चड्डी के अंदर ही गुलाट खाना शुरू कर देता है माँ बाप को सजदे में देखकर, जबकि किसी दिन नहीं कहा कि बेटा नमाज पढ़। उसकी नमाज पढ़ने की उम्र ही नहीं है, खेलने की उम्र है। वो तो गोया अभी बैठना ने उठना सीखा है। वो माँ को जब देखता है तो वह नमाज पढ़ता है। पता चला घर में जो अखलाक होंगे, जो आदतें होगी, जो तौर तरीक होंगे, वो औलाद के अंदर मुंतकिल होंगे। और इसकी सबसे पहली जिम्मेदार जो है वो माँ। इसी को फरमाया मरअतु सालिहा, मुझे नेक खातून बहुत पसंद है। और नेक खातून का जब हाथ होता है तो घर का निज़ाम अजीब होता है। सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पीछे सबसे पहला बड़ा हाथ अगर किसी का है तो उम्मुल मोमिनीन अम्मी हजरत खदीजा, खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा, जिसने अपना माल भी लगाया और आड़े वक्त में धारस भी बंधवाई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि आप घबराते क्यों हैं, आपने तो गरीबों को यूँ किया है, फलां को यूँ किया है। क्या जुमले थे उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा के पहले वही के वक्त, जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली और हिम्मत दे दी। सैयदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा को पढ़िए कि क्या हालात थे, कैसे आड़े वक्त में कैसा साथ दिया है नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को। तो एक औरत ही वो होती है कि जो अपने मर्द के हालात को देखकर घर का माहौल बनाती है। जब सब औरतों ने मांग की थी कि हमारा खर्चा बढ़ा दिया जाए महीने का, और सब घेर कर बैठ गई थी अल्लाह के नबी को, एक महीने तक यही रहा। हज़रत उमर की बेटी हज़रत हफ्सा भी है, हज़रत उमर उस पर भी गुस्से हुए थे, उनको चोगा भी मारा था। अम्मी आयशा पर हज़रत अबू बकर भी बिगड़े थे, क्या क्या हालात आए सहाबा के ऊपर, एक हालात तारी हो गए। लेकिन जब ये आयत नाज़िल हुई इन कुन्तुन्ना तुरीदनल हयात दुनिया वज़ीनतहा फ़तअलैना उमत्तिअकुन्ना वसर्रहकुन्ना सराहन जमीला, क्या कहता है कुरान करीम। मेरी बहनों, हमारे उलमा की मजलिस जब कुरान करीम की लगे तफसीर की सुनने की कोशिश करो, पता चलेगा कि कुरान क्या कहता है, कैसी बातें की, तुम्हें अपने मतलब, तुम्हारा अपना मकाम पता चलेगा कुरान को सुनने से। तो उस वक्त जब नबी पर गम था, तमाम औरतों ने हालात ये सब मांगे, ये आयत जब नाजिल हुई, कैसी आलिमाएँ खातून थी, कैसी हमारी माएँ नेक थी, कि तुमको क्या चाहिए। अम्मी आयशा और तमाम बीबियों से कहा, जाओ सोच कर आओ क्या चाहिए। अम्मी आयशा ने कहा, इसमें सोचने का क्या है, हमको दुनिया नहीं चाहिए, हमको तो नबी और पैगंबर चाहिए। सारा झगड़ा ही ख़त्म हो गया वहाँ पर। वाकया बड़ा लंबा है, किस्सा मुख्तसर ये है कि अल्लाह के नबी ने ये जो कहा कि मुझे औरतें बहुत पसंद है, तो औरतें नाऊज़ु बिल्लाह ये नहीं कि ख्वाहिशात के लिए औरत का मकाम पहले बयान करे, वो कौम क्या समझेगी जिन्होंने औरतों का कोई हक अदा नहीं किया। अय्याम की मखसूस हालत में कुत्तों से बदतर औरतों के साथ जो समाज पेश आता था कि गंदे बर्तनों में खाना डालकर औरत को कमरे में बंद कर दिया जाता था, औरत को मकाम और मर्तबा दिया, तो सरवरे कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दिया। वो लोग एतराज़ करते कि इस्लाम में औरत को दबाया जा रहा है, तुम लोगों ने क्या किया है, तुमको मालूम ही नहीं, तुम क्या समझोगे नबी को, नाऊज़ बिल्ला क्या से क्या कह दिया जाता है ऐसे जुमलों की वजह से। खुलासे कलाम ये है मेरी माँ और बहनें, कि आपकी फजीलत जितनी बयान की जाए,
आपका मकाम और मर्तबा जितना बयान किया जाए पूरे घर को सुधार सकती है, पूरे माशरे को कोई बना सकता है, पूरे महल्ले को कोई संवार सकता है, तो वो एक खातून ही है। इसी पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे इस दुनिया से नेक खातून बहुत पसंद है। तीसरे नंबर पर फरमाया वजुइलत कुर्रतु आइनी फिस्सलात, अल्लाह ने मेरी आंखों की ठंडक मेरे दिल का सुकून नमाज में रखा है। नमाज से इतनी मोहब्बत, इतनी मोहब्बत के सहाबा को भी पिला दी नमाज, तो ये बावर करवा दिया कोई काम आ जाए, कोई मुसीबत आ जाए, कोई ज़रूरत आ जाए, दो रकात नमाज। और ये ऐसी कोई घूमने फिरने का जुमला नहीं है तफरीही, यह हकीकत है। खुद आका का ये हाल था कि बादल काले हो जाते, बारिश पड़ने की उम्मीद लगती थी, हवाएं चलती तो आप पर घबराहट टारी होती थी। कभी मस्जिद में जाते, कभी घर में जाते, कभी बाहर निकलते और फिर दो रकात आप अदा करते। बीबियों ने पूछा उम्मातुल मोमिनीन ने, सरकार बारिश आने का होता है सब खुश होते ठंडी हवा चलने पर, आप घबराते क्यों हैं? इरशाद फरमा क्यों ना घबराऊं, मेरे भाई हजरत शुएब अलैहिस्सलाम पर, उनकी कौम पर अल्लाह ताला ने आग का अजाब बरसाया था इन काले बादलों में से। मुझे वो डर लगता है कि कहीं अल्लाह अजाब न बरसा दे, इसलिए मैं घबराता हूँ और मैं डरता हूँ और मैं दो रकात अदा करता हूँ। हजरात सहाबा को दो रकात ऐसी पिला दी थी, ऐसी पिला दी थी जैसे हम लोग तावीज़ पी गए, जैसे हम लोग तावीज़ पी गए, ज़रा खांसी ज़्यादा हो गई चलो मौलाना के पास, ज़रा बच्चा आधी रात को उठ के रोया तो के कुछ हो गया, हमारे महल्ले के अंदर से कोई ज़रा दो, शाम को मगरिब के नारियल और गुलाब का फूल और नींबू लेकर गया तो के कह गया कुछ हो गया चलो। ये जितना तावीज़ पर हमारा यकीन है उससे कहीं ज़्यादा यकीन हजरात सहाबा का नमाज पढ़ता। कुछ मुसीबत, कुछ तकलीफ आई, दो रकात पढ़ लो मसले हल हो जाएंगे, ये हाल था। हमारे यहाँ रांधेर के अंदर एक सैयद साहब थे, इंतकाल हो गया, अल्लाह गरीब रहमत करे, बस के ड्राइवर थे, लेकिन कहते थे मौलाना मैं बीमार तो होता हूँ लेकिन आज तक दवा नहीं लाया। मस्जिद की भी खिदमत करते थे हमारे महल्ले की, मैं कैसे सब क्यों क्या हुआ, कहा बस दो रकात नमाज पढ़ के दुआ करता हूँ मेरा बड़े से बड़ा बुखार उतर जाता है। तो ये अल्लाह के नबी वजुइलत कुर्रतु आइनी फिस्सलात, मेरी माँ और बहनें अपने घर का ये माहौल बनाएं कि नमाज ऐसी उतर जाए कि बच्चों को भी पिला दो। जब तक हमारे घर का बच्चा सुबह में कुरान की तिलावत नहीं करे या खोल कर भी कम से कम बैठे देखे वजू करके कुरान पर उंगली भी पिराए नमाज पढ़ ले, तब चाय दो, नाश्ता नहीं देंगे तो वो मर नहीं जाएगा। तरबियत करनी पड़ेगी कि बेटा नमाज पढ़ ले, पहले बेटा पहले कुरान करीम पढ़ ले, एक वर्क भी पढ़ अंदर देखकर। ये घर का माहौल बनाइए, ये निज़ाम बनाइए, ये कोशिश करिए मेरी माँ और बहनें हमारी नमाज़ें क़ज़ा न होने पाए, अव्वल वक्त में अज़ान होते ही घरों में नमाज पढ़ने की आदत डालें। हमारी माँ बहनें रोज़े में बहुत पक्की होती हैं लेकिन नमाज में बहुत कच्ची हैं, हाँ वक्त गुजर जाता है उसके बाद नमाज पढ़ती है, नहीं सारे काम छोड़ दो, चूल्हा बंद कर दो, आप पहले नमाज, नमाज की आदत डालो, पहले अव्वल वक्त में नमाज पढ़ने की आदत डालो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को यही बहुत पसंद था। तो तीन चीज़ें ये बताई, तो सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला बैठे हुए थे सामने, उन्होंने कहा सदक़्ता या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी आपने बिल्कुल सच फरमाया, मुझे भी तीन चीज़ें बहुत पसंद है। अच्छा अबू बकर तेरी पसंद नबी के सामने अब कह रहा है, बहुत आला दर्जे की होगी। का वह इन्फाक व माली आला रसूलिल्लाह, अपने माल को रसूलुल्लाह के हुक्म पर इशारे पर खर्च करना, हक अदा कर दिया सिद्दीक अकबर ने। मदीना हिजरत करके जाने लगे तो घर वालों के लिए क्या छोड़ा,
जब अबू कुहाफा आपके बाप ने कहा कि अबू बकर चला गया नबी के पीछे, रखा किया है घर में, नाबीना थे, बेटी ने क्या दिखा दिया, वो कंकर रखे थे इसके अंदर कमान में, उस पर कपड़ा डाल दिया, कहा अच्छा अच्छा, हालांकि ले गए मस्जिद नबवी शरीफ अला साहिब सलात व तस्लीम की, जब जगह खरीदने की आई, सबसे पहला चंदा दिया तो अबू बकर ने दिया, अपना पूरा माल अल्लाह के नबी पर खर्च कर दिया। एक मरतबा हजरत उमर ने सोचा कि हजरत अबू बकर हमेशा आगे बढ़ जाते हैं, आज तो मैं आगे बढ़ जाऊँगा। एक मौके पर जब ऐलान लगा कि लाओ लेकर आओ माल, अबू बकर भी लेकर गए, उमर भी लेकर गए। अबू बकर का माल कम है, उमर का माल ज़्यादा है। कहा उमर क्या लेकर आए, का आधा आधा लेकर आया, आधा आधा छोड़ कर आया। अबू बकर तुम्हारा, का अल्लाह रसूल को छोड़ कर आया हूँ, बाकी सब कुछ ले आया हूँ। हजरत उमर ने कान पकड़ लिए, कसम खुदा की अबू बकर मैं तेरे से कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता। ये हाल था सिद्दीक अकबर का, अल्लाह के नबी के इशारे और हुक्म पर ज़िंदगी में हकीकत में माल खर्च कर दिया, माल को रोकने वाला आदमी नहीं था। वह इन्फाक माल आला रसूलिल्लाह, और दूसरा फरमाया अन नज़्रु इला वजह रसूलिल्लाह, अल्लाह अकबर, बार बार रसूलुल्लाह के चेहरे को देखना मुझे बहुत पसंद है। अल्लाह ताला ने कैसा इनाम अता फरमाया, हिजरत की अगर अकेले चले जाते सिद्दीक अकबर की जियारत रुक जाती, हुक्म आया अबू बकर को साथ लेकर जाओ, गारे सौर में भी देखते रहेगा वो तुझे। और जब यहाँ से दुनिया से विसाल फरमाया, दो साल सिद्दीक के कैसे गुजरे हैं वो तो सिद्दीक जानता है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पहले विसाल हुआ, पहले मज़ार अकदस में गए, बाद में अबू बकर। उलमा ने एक अजीब बात लिखी यहाँ पर कि सिद्दीक अकबर ने गार सौर में जाकर माहौल बनाया, पहले साफ की और बाद में नबी को बुलाया। अल्लाह ने नबी के ज़रिए से ये हक अदा करवाया कि मज़ार में पहले नबी को बुलवाया कि सिद्दीक के लिए माहौल कायम हो जावे। अल्लाह अकबर, ये एहसान अदा कर दिया। इसलिए कहते हैं कि अगर सीरत को बिठाना है, नबी की मोहब्बत को बिठाना है दिल में, तो पहले अबू बकर सिद्दीक को बिठा लो तो नबी की सीरत आ जाएगी। इसलिए कि सीरत को किसी ने समझा है और अमल किया है तो वह अबू बकर है, अबू बकर सिद्दीक। तो ये कहते थे कि बार बार आपके चेहरे अनवर को देखूं, रोज़े अकदस में भी साथ सुला दिया कि लोग देखते रहो, कयामत के दिन भी साथ उठेंगे, जन्नत में भी साथ होंगे। क्या सच्चे दिल से तमन्ना थी सिद्दीक के अकबर की। और तीसरी तमन्ना कर दी थी सिद्दीक के अकबर ने, बड़ी अजीब तमन्ना, वह अई यकून अबनती फी बैत रसूलिल्लाह, कि मेरी बेटी रसूलुल्लाह के घर में रहे। अल्लाहु अकबर, अल्लाह के अम्मी आयशा का जो मकान था, मेरे नबी की हमेशा की आरामगाह बनी। जब नबी दुनिया से जा रहे उस वक्त अम्मी आयशा की गोद से सहारा लगाए हुए थे, बल्कि आखिरी बिल्कुल नहीफ कमज़ोर हो गए अल्लाह के नबी, निगाहें उठ रही है सामने, आपके भाई खड़े हजरत आयशा के, कहा समझ गई कि अल्लाह के नबी की बार बार निगाहें उनके जेब पर जाके टिक रही। कहा अल्लाह के नबी मिसवाक चाहिए, क्योंकि बीवी को पसंद मालूम था ना कि मेरे शोहर को क्या पसंद है, फौरन ताड़ गई कि मिसवाक चाहिए, मुंह से चबाया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक में दिया। तो हजरत आयशा कहा करती थी, मैं वो खुशनसीब खातून हूँ कि सबसे पहले नबी के मुँह में अखीरी कोई चीज़ गई तो मेरा चबाया मिसवाक गया। खातून वो होती है कि जो मर्द के इशारे को समझ जाए और उससे पहले काम कर ले, कभी झगड़े पैदा नहीं होंगे। हमारे बुज़ुर्गों में एक बुज़ुर्ग गुजरे हैं, डॉक्टर अब्दुल हई आरिफी अलैहि रहमा, वो उनकी बेगम थी। तो हजरत आरिफी अलैहि रहमा ये कहते थे कि शादी को 55 साल हुए, कभी भी मैंने बीवी से लहजा बदल कर ऊँची आवाज़ में बात नहीं की। सबने जाकर अम्मा जी से पूछा कि अम्मा जी हजरत बयान में कहते हैं कि मैंने कभी भी लहजा बदल कर बात नहीं की। अम्मा जी कहते बिल्कुल सही फरमाया, मेरे हजरत ने कभी लहजा बदल कर बात नहीं की 55 साल में, लेकिन मैं भी तो मौका नहीं देती। हाँ, लेकिन मैं भी तो मौका नहीं देती। क्या वक्त से पहले इशारा पाने से पहले मैं काम करके रख देती हूँ तो फिर हजरत का आई को गुस्सा होंगे। मेरी माँ बहन आज के बयान में कुछ न लेकर जाओ, सिर्फ ये लेकर जाइए
कि शादी के बाद अपने शौहर के इशारात को समझे, उसकी पसंद और नापसंद को समझे, घर में ऐसे हालात पैदा करें, फिर इंशाल्लाह कभी भी झगड़े नहीं होंगे। आपके शौहर से भी ये करामत जाहिर होगी कि कभी आपसे लहजा बदल कर इंशाल्लाह वो बात नहीं करेंगे। खैर, बात तो मैं मुझे बहुत भी करनी थी कि हज़रत उमर की पसंद, हज़रत उस्मान की, हज़रत अली की, जिब्राइल की, अल्लाह की, अइमा अरबा, इमाम आदम, इमाम शाफ़ी, इमाम मालिक, इमाम हम्बल, अजीब सारी पसंद नकल की गई है। अल्लाह इन्हीं बातों पर हम तमाम को अमल की तौफीक नसीब फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। سبحانك اللهم وبحمدك تبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم انا نسالك من خير ما سالك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اے اللہ گناہوں کو معاف فرما، گناہوں سے نفرت نصیب فرما، نیکیوں کی توفیق عطا فرما، نیکیوں کا شوق نصیب فرما، نیکیوں کے مواقع نصیب فرما، اے اللہ ہمارے معاشرے کی اصلاح فرما، جو باتیں کہی گئی سنی گئی ہم سب عمل کے محتاج ہے، اے اللہ ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرما، ہمارے گھر کے جتنے لوگ بیمار ہیں، افراد بیمار ہیں، اللہ ان کو شفا عطا فرما، جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، جو توقع رکھتے ہیں یا جن کی عاجزی اور درخواست ہے، اے اللہ سب کے جائز مقاصد میں کامیابی نصیب فرما، اے اللہ میری ماں بہنوں کی عزت آبرو کی حفاظت فرما، ان کے گھرانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ان کے اولادوں کو اور ان کی نسلوں کو نیک بنا، صالح بنا، ان کے شوہروں کے، ان کے باپ بھائی اور بیٹے اور باپ، اے اللہ جو قرض دار ان کے قرضے کو پورا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ نیک بنا، ایک بنا، ہمیں توبہ کی توفیق نصیب فرما۔ جزا اللہ عنا نبینا محمد ما هو اهله۔ سبحان ربک رب العزۃ عما يصفون، سلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین۔ آمین۔